दोस्तों आज आपके लिए एक फिर नई वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें क्या है कि सर्दी के टाइम लोग पंखे को चलाते नहीं हैं तो पंखा हो जाता है जाम। और जाम होने की वजह से ये हूँ की आवाज़ कर रहा है, ज़ोर से हूँ की आवाज़ कर रहा था तो चल नहीं रहा है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम हुई होगी, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है और आपको हम दिखा रहे हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम हुई थी। जैसा कि देखिए बंद कर दिया, अभी हूँ की आवाज़ आ रही थी। तो इसमें हम इसके पेंच को ओपन कर रहे हैं तो इसके इतना जाम है कि ये खुल नहीं रहा है। तो इसको कस्टमर पूरा उतार के ले आया था, तो इसको हम प्लास के माध्यम से खोलेंगे। प्लास से ये खुल जाएगा, क्योंकि कोई भी इतना जाम पंखा हो ना जिसके पंखड़ी ना खुले तो आप प्लास से खोल सकते हो, खुल जाता है यदि पेचकस से ना खुले, क्योंकि प्लास से पूरा सपोर्ट मिलता है। तो जैसा कि इसको मैं थोड़ा ऐसे आसानी से ठोकना है, ठोकने पर ये आसानी से खुल जाता है। तो जैसा कि खुल गया है, अब इसके वायर जो है हम सापट के अंदर से निकालेंगे ताकि यदि सही हो तो बच जाए और इसको सही कर सकें। तो जैसा कि ऐसे हथौड़ी मार के इसको निकाल लेना है। और देखिए इसमें अब हम आपको दिखाते हैं प्रॉब्लम क्या हुई है, किस वजह से हूँ कर रहा था। इसकी जो है तो चल नहीं रही थी स्टार्टिंग। ये देखिए ऐसे लग रहा है कि इसका जो स्टार्टिंग बैरिंग भी जाम हो गया। उन्होंने तेल ऊपर से डाला ना तो नीचे तक चला गया, लेकिन बैरिंग में नहीं जाता तेल, क्योंकि इसमें बैरिंग में सील पैक होता है। तो देखिए जैसा कि आपको नज़र आ ही रहा होगा, इसमें क्या हुआ है, ये वायर जो है शॉर्ट हो गई है, अंदर से पटाखा बोल गया है इसमें। तो और इसके पेपर भी झड़ चुके हैं पूरी तरह से। तो इसको हीट होने की वजह से हुआ है, क्योंकि इसकी जो वायरिंग थी तो जाम हो गई थी और पंखा हीट होके ये ऑटोमेटिक वो हो गया था, वायर इसकी ऑटोमेटिक इसकी जल गई थी अंदर से, जो कि इसकी स्टार्टिंग वायर जली। तो देखिए इसमें पूरी तरह से ये देखिए, देखने में आपको लग रहा होगा कि कॉयल सही है, लेकिन यहाँ से पटाखा बोल गया है, यहाँ से चिंगारी उठी है और ये यहाँ से पेपर भी झड़ गया है। तो इसमें स्पार्किंग होगी और करंट भी आएगा। तो देखिए इसके कैपेसिटर भी लो हो गया है, क्योंकि काफ़ी दिन से सर्दी में लोग चलाते नहीं है पंखा को। ऐसे आपको बताऊं एक टेक्निक कि पंखा को आपको 1-2 मिनट चलाना चाहिए सर्दी में भी, ताकि उसकी वायरिंग जो है जाम ना होने पाए और सालों साल चलता रहे आपका पंखा। तो ऐसा आपको कर लेना चाहिए। कभी भी कोई भी इलेक्ट्रिक आइटम है उसको थोड़ा बहुत चलाना चाहिए ताकि वो ख़राब ना हो। तो जैसा कि इसको हम वायर को काट रहे हैं, काटने के बाद इसकी हम वेल्डिंग करेंगे, स्टार्टिंग रनिंग दोनों, और मशीन से दिखाएंगे आपको कि इसमें कैसे कौन सी कॉयल और कितने नंबर की कॉयल डलती है। तो इसमें 35 नंबर की कॉयल डलेगी और इसमें रनिंग और स्टार्टिंग रनिंग आपकी, और पहले तो स्टार्टिंग इसमें डाला जाएगा। जैसा कि इसको हम अभी कटिंग कर रहे हैं पूरी तरह से, और इसके वायर ऐसे निकाल लेना है नोज प्लास की सहायता से। तो देखिए इसमें नोज प्लास से मैं आसानी से निकाल गया है इसके सारे वायर, और 14 स्लॉट का है, ऊषा का पंखा है ये। तो जैसा कि ये देखिए आप गिन सकते हो 14 स्लॉट के हैं। तो इसमें आसानी से आप पेपर डाल दीजिए। इसमें पीसीबी पेपर लगता है, तो कटिंग भी आते हैं, 15 नंबर पेपर लगता है इसमें। जैसा कि ये देखिए हमारे पास ये 15 नंबर लिखा हुआ है पेपर में, तो 15 नंबर का ये पेपर है। और इसको ऐसे फोल्ड करना है, फोल्ड करके यूँ डाल देना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता, एक पंखा आपको 45 मिनट आधा घंटे के अंदर ही कंप्लीट हो जाएगा, वेल्डिंग हो जाएगा। तो देखिए ये सब पेपर सब कटा कटाया मार्केट से ला सकते हो, या नहीं तो आप ऐसे कटिंग करके अपने से डाल सकते हो। तो जैसा कि इसमें ऐसे डाल लेना है आपको आसानी से, और डालने के बाद अब इसको हम भरेंगे स्टार्टिंग कॉयल। तो स्टार्टिंग कॉयल में कितने टन डालेंगे, 350 टन डालेंगे। जैसा कि मशीन से ही इसकी ये डाई जो है, तो ये देखिए हम अभी फिक्स करके दिखा रहे हैं। इसमें 350 कॉयल डालेंगे स्टार्टिंग, और रनिंग में 360 कर देंगे। तो ये पंखा बहुत अच्छा स्पीड से चलेगा और कॉपर में है। तो जैसा कि इसमें हम सेट कर लिए हैं 350, और देखिए ये अभी जो है स्टार्टिंग कॉयल इसमें डल रहा है, और कितना अच्छी तरह से वाइंडिंग हुआ है। देखिए फर्स्ट कॉयल आपको नज़र आ रही होगी कितना अच्छी तरह से वाइंडिंग हुआ है। जितना कॉयल टाइट रहेगा उतना ही बढ़िया वाइंडिंग आएगी, और पंखा जलने के चांस नहीं रहेंगे, बहुत अच्छा काफ़ी लाइफ टाइम तक चलते हैं। तो जैसा कि इसमें अभी मैं कॉयल भर रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ, देखिए। तो आपको कभी भी ऊपर से तेल नहीं डालना है तो उसका ढक्कन खोल के डालना है, और उसमें वायरिंग में ताकि जा सके, और पंखा की लाइफ बढ़ जाती है। तो आपको सर्दी टाइम में थोड़ा बहुत पंखे को चला लेना है ताकि चलता रहे। और देखिए इसमें जो है स्टार्टिंग कॉयल डाल रहा हूँ, अच्छी तरह से अभी डल जाएगी। अभी 4-5 कॉयल डाल दिया हूँ। तो इसमें जो है तो एक लेफ़्ट चलेगा, एक राइट चलेगा, उल्टा सीधा होता है इसमें। तो जैसा कि देखिए इसमें
ये स्टार्टिंग कॉयल डाल दिया हूँ पूरी अच्छी तरह से। और ये जो कट वाला पेपर है तो ये 29 नंबर इसमें कॉयल के अंदर लगेगा पेपर, ताकि कॉयल अंदर ही रहे और बाहर इसमें किसी में टच ना हो। तो ये 29 नंबर पेपर डाला जाता है। तो दोस्तों मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके नॉलेज के लिए कि आप यदि अपने घर पे कोई काम सीखना चाहते हो, देखना चाहते हो, तो आप आगे देख सकते हो कि कैसे वाइंडिंग होती है मशीनों में, पंखे कैसे भरे जाते हैं इसके अंदर, पंखा जो है तो इसमें कैसी कॉयल रहती है, कैसे चलता है। तो ये सारे कुछ जानकारी तो ये जो हम डाल रहे हैं ये वार्निश कर रहे हैं। तो जैसा कि इसमें रनिंग स्टार्टिंग डल गया और पंखे को मैं कर दिया हूँ फिट और इसके ग्रीस व्रीस सब कुछ कर दिया। अब ये पंखा हो गया है रेडी। तो जैसा कि इसमें आपको 2 वायर इकट्ठा नज़र आ रहे हैं, तो वो हमारे कॉमन वायर हो गए। एक रेड और वाइट जो दिख रहा है वो कैपेसिटर में लगा दिए। तो जैसा कि अभी मैं चेक कर रहा हूँ तो देखिए ये उल्टा चलेगा पंखा। तो ये उल्टा चलेगा तो आपको क्या करना है, एक रनिंग का वायर जो है ना तो चेंज कर देना है, इससे उधर कर देना है, तो आपका ये सीधा चलने लगेगा। तो जैसा कि अब देखिए सीधा चलने लगा है पंखा और काफ़ी अच्छा स्पीड में चल रहा है। देखिए काफ़ी स्पीड में है पंखा, बहुत बढ़िया इसकी। तो जैसा कि अभी मैं सीरीज में चेक किया हूँ और इसका जो वायर है तो आपको कैसे कनेक्शन करना है, यदि उल्टा सीधा चलता है तो आप अपने से ही इसका एक रेड वाला वायर इधर से उधर वाइट वाले में करके और जॉइंट करके आप कर सकते हैं। 2 वायर, एक रेड और एक वाइट जो है वो कैपेसिटर में लग जाएगा। तो जो हमारा पंखा जो चलेगा तो एक रेड और एक रेड, मतलब रेड से ही चलेगा। जो हमारा रनिंग होता है उसी से हमारा पंखा चलता है और सीधा चलता है पंखा। तो जैसा कि ये वायर मैं लगा देता हूँ, मेन लाइट का है तो एक ऊपर और एक नीचे लास्ट में। बीच वाला जो हमारा वाइट लगा है उसमें कभी नहीं लगाना है, नहीं तो आपका पंखा चलेगा नहीं। तो ये देखिए ओके हो चुका है पंखा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे चैनल को आगे बढ़ाएं, ताकि हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में और जानकारी दें। और हमारे कमेंट बॉक्स में आप कुछ पूछ सकते हैं जो आपको चाहिए।